देखो भाई, पैसा रिटर्न करने के लिए दीदी ने कहाँ कहाँ कॉल लगा दिए। कितने हो गए मेरे? आपके 74 रुपीज हुए। ये लो, बाकी के वापस कर दो। हाँ। अरे एक मिनट, ये खुले हैं। ये 4 रुपए आप ले लो और बाकी के वापस कर दो। हाँ देती हूँ, चेंज देती हूँ। अरे दे दो मैडम। हाँ बस दे रही हूँ 2 मिनट। 100 रुपए दिए, इसने 4 रुपए भी दिए। हेलो चैट जीपीटी, कस्टमर के ना 74 रुपीज हुए थे और उसने मुझे 100 रुपए भी दे दिए और 4 रुपए भी दे दिए। हेलो सीआईडी, यार ये केस मेरे से सॉल्व ही नहीं हो रहा है। उसने मुझे 100 रुपीज भी दिए और 4 रुपीज भी दिए। ये लो आपके चेंज।